तो एक नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है दोस्तों। तो कैसे हो आप सब। तो आज मैं जा रहा हूँ एक विंडो एसी का मोटर चेंज करने के लिए। वो शायद पैनासोनिक का विंडो एसी है। तो देखते हैं कि उसका एसी का मोटर किस तरह से निकालना है, कैसे नया मोटर डालना है। ठीक है, और वीडियो को लास्ट तक देखो आप लोग। वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, भाई को सपोर्ट करो यार। और इधर बारिश भी बहुत ज़्यादा हो रहा है आजकल, हर दिन बारिश हो रहा है। इसकी वजह से काम भी काफ़ी ज़्यादा डाउन हो गया। हर जगह पे काम डाउन है, अभी कहीं पे भी ज़्यादा काम नहीं। ठीक है, अभी ये पेड़ पौधा भी देखो कितना हरा भरा दिख रहा है कि नहीं, प्रॉपर आप लोगों को हरा भरा दिख रहा होगा ऐसे ही। तो बारिश होने में तो यार काफ़ी अच्छा रहता है कि बहुत चीज़ों को फ़ायदा होता है। तो देखो यहाँ पे, इधर मैं इस जगह पे हूँ। देखो ये सांड का बहुत ही तगड़ा सांड है ये। तो देखो कितना हेवी सांड है। गांव का होता सांड तो अभी क्या करता है मालूम है। तो यहाँ पे देखिए, और इधर सामने में बहुत सारा गाड़ी भी जा रहा है, धुआंधार गाड़ी जा रहा है। वो तेरी, तो चलिए और चल के देखते हैं। बाकी ये सांड आप लोगों ने देखा है कितना हेवी है। अगर गांव का सांड होता तो सोच रहे हो मैं यहाँ पे खड़ा भी नहीं होता, लेकिन मैं बिल्कुल इसके पास में खड़ा हूँ, जैसा कि आप लोग देख भी सकते हो, है ना। तो हमें इस वाला टावर में जाना है दोस्तों, जैसे कि आप लोग वीडियो में देख भी सकते हो। तो हमें यहाँ पे मेन गेट के पास एंट्री करवाना पड़ा, और दोस्तों इधर से हमें अंदर जाना है ना। फिर जाकर के देखते हैं इसका मोटर में क्या प्रॉब्लम है, क्या रीज़न है, तो उसको फिर उस हिसाब से हम सही करेंगे दोस्तों। चलिए, ये लॉयड का 1 टन का एसी है दोस्तों। इसका जो मोटर है वो बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा है। तो आप लोगों को मैं इस मोटर का आवाज़ भी सुनाने वाला हूँ। उससे पहले मैंने इसका फैन ब्लेड अलग कर दिया, क्योंकि मुझे लगा कहीं फैन ब्लेड कहीं टकरा तो नहीं रहा। तो सुनिए आवाज़। इस एसी का आवाज़ आप लोगों ने सुन चुके होंगे कि इसका मोटर का आवाज़ आ रहा है। और इसका मोटर का हो सकता है बैरिंग टूट गया होगा, या फिर बैरिंग में तेल नहीं होगा, जो भी ये प्रॉब्लम है दोस्तों। लेकिन इसका मोटर में दिक्कत है। हमने इसको फैन मोड पर ऑन किया था ताकि कंप्रेसर ना चले, है ना। और देखिए इसका फैन ब्लेड मैंने साइड में रख दिया था। मुझे लगा कहीं फैन ब्लेड कहीं पे टकरा रहा है, तो मैंने इसको साइड करके रखा। फिर भी इसमें मोटर में आवाज़ आ रहा था। फाइनली दोस्तों हम क्या करेंगे, इसका मोटर को हम निकालेंगे बाहर दोस्तों, ठीक है। और दोस्तों इसको हम काफ़ी देर तक चलाएं, फिर भी इसमें जो प्रॉब्लम है वो आ ही रहा था, आवाज़ आ ही रहा था। अब इसका मोटर निकालेंगे। तो चलिए इसको एक बार मैं ऑफ़ करके दिखाता हूँ। तो देखिए ये मोटर यहाँ पर चल रहा है अभी। अब इसको हम ऑफ़ कर देते हैं। देखिए साउंड गायब हो गया जैसे ही मैंने ऑफ करा, और इसका मोटर बंद हुआ, आवाज़ भी गायब हो गया, यानी कि इसके मोटर में दिक्कत हो। चलिए नया मोटर हम खरीद के लाएंगे मार्केट से, उससे पहले इसको हम निकाल लेंगे। तो देखिए हमने मोटर को निकाल करके बाहर रख दिया दोस्तों, ठीक है। ये लॉयड का 1 टन का एसी भाई, इसका मोटर निकालने में बहुत ज़्यादा सरदर्दी है, समझ में आया। अगर जो लोग भी निकाले जाओगे समझ में आ जाएगा किस तरह से निकलता है। तो इसका वायरिंग वगैरह का आप लोग फोटो ले ले, कहाँ से क्या लगेगा। लेकिन भाई वायरिंग का फोटो ले कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि आपको जो नया मोटर आएगा हो सकता है उसका वायरिंग कुछ अलग टाइप का हो, ठीक है। तो डायग्राम से आप लोगों को वायरिंग करना आना चाहिए। डायग्राम से बहुत ही अच्छा होता है, क्योंकि जो भी नया मोटर आप लोगे उसके डायग्राम पे वायरिंग होता है। तो देखिए हमने ब्लोअर का जो लॉक होता है वो भी बाहर निकाल लिया। इसका लॉक मैं दिखा देता हूँ आप सभी को। कुछ इस प्रकार का इसका लॉक है, कंडेंसर साइड का भी और कूलिंग कॉइल के साइड का भी। जो इसका पंखा होता है उसका लॉक ऐसा है। तो इस लॉक को बाहर निकालो, इसका फैन ब्लेड ब्लोअर बाहर निकल जाता है आसानी तरीके से। तो देखिए ये मोटर है इसका। अब इसको हम जाएंगे दोस्तों, दूसरा लेकर के आएंगे मार्केट से। तो इसको हम क्या करेंगे, निकाल लेते हैं और सेम मोटर लेकर के आएंगे। तो मार्केट में सेम मोटर लेकर के जाया करो आप लोग भी। तो देखिए दोस्तों इसका जो कैपेसिटी है वो 5 माइक्रोफैराड का है, जैसे कि आप लोग देख भी सकते हो। 5 माइक्रोफैराड का मैंने उंगली के पास लिखा हुआ था, ठीक है। और ये जो है ये भी 5 माइक्रोफैराड का है। तो फाइनली दोस्तों हमने यहाँ पे नया मोटर जो है वो इंस्टॉल कर लिया हमने मार्केट से ला करके, जैसे कि आप लोग वीडियो में देख भी सकते हो यहाँ पे। अब इसको हम ऑन करेंगे। तो फैन मोड पे हमने इसको ऑन कर दिया है। ब्लोअर चल रहा है, आप लोग वीडियो में देख भी सकते हो प्रॉपर तरीके से। और एसी परफेक्ट चल रहा है, इसका मोटर भी सही चल रहा है। मैंने नया मोटर लाया और एकदम फिट बैठा है ये मोटर दोस्तों। देखिए यहाँ पे इसका जो नया मोटर था वो मैंने लगा दिया है, पुराना मोटर ये साइड में रखा हुआ है। अब दोस्तों देखिए यहाँ पे हमने एसी को ऑन कर दिया कंप्रेसर समेत, और यहाँ पे देखो हमने पूरा कवर वगैरह सब कुछ लगा दिया। भाई विंडो एसी का मोटर निकालने के लिए कंडेंसर को अलग से साइड में रखना पड़ता है। तो ये मोटर बिल्कुल सही है। और आप लोगों को साउंड भी सुनाई नहीं दिया होगा, नया वाला जो साउंड, सॉरी पुराना मोटर में जो आवाज़ आ रहा था वो आवाज़ बिल्कुल भी बंद हो चुका है, थोड़ा भी नहीं आ रहा है, ठीक है। तो हमने ये मोटर को चेंज कर दिया प्रॉपर तरीके से। आप फिट कर देंगे हम जहाँ से निकाले थे एसी को। जब दोस्तों मैं रास्ते से वापस आ रहा था अपने शॉप की तरफ, तो मेरा पेट्रोल कार्बोरेटर से निकलने लगा था दोस्तों। देखिए हम यहाँ से ऑन करेंगे और नीचे से पूरा कार्बोरेटर से मतलब पेट्रोल निकलने लगता है दोस्तों। तो हमें वापस वहाँ पे अपने दोस्त को बुलाना पड़ा। वो मेरा दोस्त बाइक को धक्का मारा, फिर अपने शॉप पे आए, ठीक है। अब इसको हम जब फ्री होंगे तो हम इसको खुद सही करेंगे, ठीक है, किसी और से नहीं करवाएंगे। तो हम इसको धक्का मार के ले आए हैं दोस्तों अपने शॉप के पास। देखिए दोस्तों ये
कंडेंसर कॉइल है विंडो एसी का, इसको हम बेचने जा रहे हैं। उसके अलावा ये विंडो एसी या कूलिंग कॉइल है, इसको भी हम बेचने जा रहे हैं। देखते हैं मार्केट में क्या रुपये का ये बिकता है, ठीक है। तो चलिए चलते हैं, ठीक है। यहाँ पे ये सब हम बेच रहे हैं यहाँ पे दोस्तों, आप लोग देखो यहाँ पे। बाकी इसको वजन कर रहे हैं हम। बाकी रेटिंग देखो इसमें लगा होता है, अब दिखाऊंगा आप सभी को। कितना किलो है यार? 7 किलो है, 7.40 किलो। 7 किलो है दोस्तों ये। तो ये एल्युमिनियम कंडेंसर, ये कितना है? 3 किलो 60 ग्राम है ये। सब बेच दिया है। परेशान कर दिया गुप्ता जी ने। चलो फाइनली दोस्तों हम वो विंडो एसी का मोटर लगा लिया है, कूलिंग कॉइल बेच लिया है। और क्या बोलते हैं कि मेरे यार बाइक का पेट्रोल बाइक कार्बोरेटर से लीकेज हो रहा था भाई रास्ते पे। उसमें 8 की गोटी लगता, अगर 8 की गोटी होता है तो मैं रास्ते में उसको खड़े खड़े सही कर लेता। लेकिन बाद में भाई मेरे को अपने दोस्त को बुलाना पड़ा, वो मेरे को धक्का मार करके फिर मुझे मेरे वर्कशॉप पे लाया। फिर मैं वापस से इधर आ गया हूँ। जब इधर आया हूँ तो भाई जोरदार बारिश हो रहा है। चलिए इधर का बारिश दिखाते हैं आप सभी को कैसा बारिश हो रहा है। तो इधर देखो बारिश, जोरदार बारिश हो रहा है। देखो देखो यहाँ पे तो देख सकते हो इधर इतना जोरदार बारिश हो रहा है। देखो यहाँ पे देख रहे हो। तो दोस्तों देखा आप लोगों ने कितना झमाझम जोरदार बारिश हो रहा है, जिसकी वजह से काम डाउन पड़ गया है दोस्तों, ठीक है। और दोस्तों उम्मीद करता हूँ लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। बाकी मिलते हैं एक और वीडियो के साथ। थैंक यू सो मच आप सभी का वीडियो देखने के लिए। अपना ख्याल रखें, बाय।